चला चिड़िया, एक चिड़िया थी, उसका नाम चिंची था। एक दिन की बात है कि चिंची चिड़िया गाय के पास बैठी थी और आवाज़ें जब जब कर खा रही थी। अचानक गाय ने गोबर कर दिया और चिड़िया उस गोबर में दब गई और दौड़ ना सकी। और दूसरी तरफ से एक कुत्ता आया। चिड़िया ने कहा कि भाई कुत्ते, मुझे निकाल। कुत्ते ने कहा कि मैं अगर निकालूंगा तो मैं तुझे खाऊंगा। चिड़िया ने कहा हम खा लेना। कुत्ते ने चिड़िया को गोबर से बाहर निकाला। अब चिड़िया ने कहा मुझे थो दो ले। कुत्ता चिड़िया को नल पर ले गया और चिड़िया को धो कर उसे खाने लगा। चिड़िया ने कहा मुझे सुखा तो ले, फिर खा लेना। कुत्ते ने चिड़िया को धूप में रख दिया। थोड़ी देर में चिड़िया के पर सूख गए और वो फिर से उड़ गई। कुत्ता वो देखता रह गया। चला चिड़िया गाए दाना चबना गोबर लेना उड़ना कर ले जाना सुखाना धूप। थोड़ी देर में फार मूल देखते रहे और वाह